तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आपका स्वागत करता हूं एक बार फिर से अपने चैनल SR एनिमेटर में, जहां हम आपको सिखाते हैं मोबाइल से कार्टून वीडियो बनाना। जहां हमने पिछली वीडियो में सीखा कि हम किस प्रकार से दिन के सीन को रात के सीन में क्रिएट करते हैं कार्टून स्टोरी में, और हमने उसके साथ साथ आपको उस वाले बैकग्राउंड को कार्टून कैरेक्टर की बॉक्स साइकिल में ऐड करके दिखाया। और उस वाले सीन को आपको अगर स्टेप बाय स्टेप सीखना है तो आपको क्या करना है, मेरे ने पहले भी आपको ये वाला जो एनिमेशन है वो करके दिखाया है। वो वाला जो एनिमेशन है उसका जो थंबनेल है उस पर है, जो टाइटल है वो है नॉट यूज ग्रीन स्क्रीन बैकग्राउंड। तो यहाँ पर हमने बिना ग्रीन स्क्रीन बैकग्राउंड के कार्टून कैरेक्टर के साथ बैकग्राउंड को ऐड करके आपको दिखाया था और एनिमेशन भी किया था, ठीक है। तो उसी प्रकार से हमारा जो एनिमेशन है पिछली वीडियो में हमने जो आपको दिखाया वैसे ही होगा, ठीक है। अभी यहाँ पर आज की वीडियो में जो है हम करने वाले हैं साउंड का एनिमेशन, जो कि हमारे जो कार्टून स्टोरी का सीन है उसमें हमारा जो मंगरू कार्टून कैरेक्टर है जंगल से गुजर रहा है और उसे एक आवाज़ आती है। तो उस वाली आवाज़ को हम किस प्रकार से एनिमेशन देंगे, तो यहाँ पर एनिमेशन देने के लिए हम चलेंगे काइन मास्टर में। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं काइन मास्टर में अपनी कार्टून स्टोरी में, ठीक है। अब कार्टून स्टोरी में आने के बाद यहाँ पर हमारा जो लास्ट में सीन है उस पर चलेंगे, और यहाँ पर मैं इसकी आपको आवाज़ सुना देता हूँ एक बार। जंगल से एक आवाज़ आई, हुई है मदद करो। तो यहाँ पर आपने इसकी आवाज़ सुनी। अब यहाँ पर से जो हमारा सीन है वो बनेगा, ठीक है। यानी कि इसके साउंड का आने का जो आवाज़ है वो यहाँ पर से साउंड इफ़ेक्ट हम बनाएंगे, ठीक है। तो साउंड इफ़ेक्ट को बनाने के लिए यहाँ पर हम जाएंगे लेयर्स में और फिर ब्रश के आइकन पर जाएंगे। यहाँ पर से हम नीला कलर जो है ले लेंगे, आसमानी कलर कह सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर स्ट्रोक में सर्कल को ले लेंगे और स्ट्रोक जो हमारी इतनी मोटी रखेंगे तो यहाँ पर ये वाली जो स्ट्रोक ले लेंगे, और उसके बाद यहाँ पर से हम इस प्रकार से सर्कल को बना लेंगे। तो इस प्रकार से सर्कल को बनाने के बाद अब यहाँ पर इसे हम सेट करेंगे। तो टाइम 9 यहाँ पर 30,000 कह सकते हैं, या फिर मैं इसके लास्ट के अंक का नाम ही लूँगा। तो यहाँ पर 600, और इसके बाद 600 के बाद हम यहाँ पर इसकी जो गैपिंग है वो इसकी 400 रखेंगे, ठीक है। तो 6, 7, 8, 10। तो पहले तो यहाँ पर हो गई 1000 के बाद आया यहाँ पर 1400, और 1400 के बाद आ गया 1800। यहाँ पर लेयर्स को 20 से काटा और इसे डिलीट कर दिया, ठीक है। एक बार यहाँ पर चेक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो है सही है। अब यहाँ पर हमने इसे सर्कल को बिल्कुल ही छोटा कर लेना है, ठीक है। इसे यहाँ पर हमने सेट किया, शुरुआत में गए, की फ्रेम ऐड किया और यहाँ पर इसे जूम कर दिया, इतना रखेंगे। अब यहाँ पर एक बार एनिमेशन देखेंगे। तो ये एनिमेशन इस प्रकार से है। अब यहाँ पर इस वाली लेयर्स को हम डुप्लीकेट करेंगे, और इसे हमने कहा था 400 गैपिंग रखेंगे। उसी के हिसाब से यहाँ पर हमारे 3 फ्रेम जो है ऐड होंगे, और उसी प्रकार से हमारा एनिमेशन भी बनेगा। तो फिलहाल यहाँ पर आया हमारा जो टाइम 9 है वो आई 31,000, ठीक है। फिर से इस वाली लेयर्स को डुप्लीकेट करेंगे, आगे की ओर सेट करेंगे टाइम 9 1400 पर। फिर से डुप्लीकेट करेंगे और आगे की ओर सेट कर देंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर बना लिया, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक बार इसे चेक करूँगा।
कोई है मदद करो। तो यहाँ पर मैं जो एक्स्ट्रा है लेयर्स उसे डिलीट कर दूंगा। मदद करो। कोई है मदद करो। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा जो एनिमेशन है यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं इसे आपको एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर से जंगल से एक आवाज आई, कोई है मदद करो। तो इस प्रकार से हमारा जो छोटा सा एनिमेशन है वो हमने आपको करके दिखाया। ठीक है, इसी प्रकार से आप किसी भी अपनी कार्टून स्टोन में इस प्रकार का एनिमेशन कर सकते हैं आसानी से। तो फिलहाल यहाँ पर आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।